अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल डेली गेमिंग इन्फो। तो आज का हमारा जो टास्क है वो है डेली साइफ़र का। तो फर्स्ट हमने आज जाना है डेली साइफ़र में। तो ये हमारा जो एरिया है वो रेड हो जाना है। तो उसके बाद हमने अपना कोड देना है। तो फर्स्ट जो हमारा वर्ड्स है वो है ओ के लिए हमने डैश, फिर डैश। आज के जो हमारे 3 बार हमने ओ लगाना है, तो ओ के लिए डैश, फिर डैश, नेक्स्ट बार डैश। तो ये हमारा फर्स्ट वर्ड हो गया। नेक्स्ट वर्ड है ओ आर के लिए हमने डॉट, फिर डैश, फिर डॉट। तो उसके बाद ए के लिए हमने डॉट, फिर डैश, सी के लिए हमने फिर डैश, फिर डॉट, फिर डैश, फिर डैश डॉट। फिर उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है एल के लिए डॉट, फिर डैश, फिर डॉट, फिर डैश। नेक्स्ट वर्ड है एल ई के लिए हमने डॉट। तो आज का ये हमारा जो डेली साइफ़र का कोड है ये मुकम्मल हो गया। उसके बाद हमने टेक द प्राइज़ ले लेना है। तो ये हमारा जो 1 मिलियन है वो हमारे जो रिवार्ड्स है उसमें आ जाएगा। तो और लेवल जो आपकी अमाउंट है वो इससे मतलब बढ़ जाएगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।